दाग नजर आए ने मुहम्मद दा चेहरा साफ नजर आए ओ चेहरा मेरे पैगंबर दा जिस चेहरे ते मैकानिया दियां नजरां पईयां ने ते कहण ते मजबूर हो गए ने एडा सोहना चेहरा झूठ बोलण वाला हो सकदा नहीं हो सकदा नबी पाक ने सलातो सलाम दी सहाबिया सय्यदा उम्मे सुलैम रजी अल्लाह तआला अनका ने मेरे पैगंबर दा पसीना उतारना शुरू कर दिता और लिखण वाले लिखिए नबी पाक ने सलातो सलाम अल्लाह तआला ने वैसे बड़ा सोहना बनाए ते जदों नबी पाक दी पेशानी ते पसीना हुंदा सी ते नबी पाक दी पेशानी ते पसीने दे कतरे इंज सड़दे सन जिवें आसमाना ते सितारे सड़दे ने मां उम्मे सुलैम ने मेरे पैगंबर दा पसीना उतार करके शीशी दे अंदर बर्तन दे अंदर डालना शुरू कर दिता नबी पाक बेदार हो गए रहमत दे कायनात ने अग खोली नबी पाक ने लब खोले आपने रहमत रहमत दे मोती रोले आप फरमांदे ने उम्मे सुलैम की गल है पसीना इकट्ठा कर दी पई है की करना सुनिया इस पसीने नु खुशबू दे अंदर मिलावांगी जदों तुहाडा पसीना खुशबू दे अंदर मेरे डायका कायनात दियां खुशबूआं मिलके इस खुशबू दा मुकाबला नहीं कर सकणगियां सब तो आला मुकाम वाला ते शान वाला मेरा नबीए औंदियां चेते जद वफावां बाप दियां अथरू निकलन वेख के रावा बाप दियां अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वअला आली मुहम्मद كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم رب زدني علما اللهم اجعلنا مباركا اينما كنا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون أو كما قال الله تعالى في مقام آخر وما
للعالمين جو اصول قرآن نے دسیا ہے نہیں اصول کوئی ایسے اصول ورگا چن چنا وی بھاوے غسین ہووے نہیں جے آقا دے قدماں دی طول ورگا اور لکھاں پت جائے ماواں جہان اندر کسے پت نہیں جایا بطول ورگا ایک لکھ تے کئی گزار وچوں نہیں رسول کوئی ساڈے رسول ورگا ہر قسم دی حمد و ثنا تعریفات کبریائی بڑائی تنہائی شہنشاہی بادشاہی اللہ وحدہ لا شریک دی ذات پاک واسطے خاص درود و سلام سیدنا و امامنا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی ذیوقار معزز سامعین و سامعات بزرگو بھائیو نوجوان ساتھیو واجب الاحترام معززات مکرمات پردہ نشین روحانی اسلامی ماں اور بہن اللہ رب العالمین دی بارگاہ دے اندر التجا ہے پروردگار عالم ساڈا ساریاں دا اج دا اس مقام تے جمع ہونا خطبہ جمعہ سننا سنانا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرمائے اور جو میں بیان کراں اللہ تعالیٰ شرح صدر فرمائے کتاب و سنت کے مطابق میں حق سچ بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے ذیوقار معزز سامعین و سامعات قرآن پاک دی سورہ انفال دی آیت نمبر 33 اور سورۃ الانبیاء دی ایک آیہ مبارکہ صحباب دے سامنے تلاوت کرن دی سعادت حاصل کیتی اللہ تعالی نے سورہ انفال دی اس آیہ مبارکہ دے اندر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی ذات پاک دی عزت عظمت اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے وجود پاک دا تذکرہ فرمایا اللہ فرماتے ہیں وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم فرمایا سونیا جنی دیر تک تہاڈا وجود انہاں دے اندر موجود ہے انی دیر تک اسی انہاں نوں کسے قسم دا کوئی عذاب وانت فیہم تہاڈا انہاں دے اندر موجود ہونا انہاں واسطے باعث رحمت باعث خیر ایدے تو پتا چل دے کہ اللہ تعالی نے سانوں ایسا پیغمبر ایسا رہبر ایسا ہادی عطا کیتے کہ جنہ دا وجود پاک ایڈا بابرکت ہے انہ دی موجودگی دے اندر اللہ تعالیٰ اپنے بندیاں تے عذاب نازل کرلا حضرات انبیاء جتنے بھی نے تمام انبیاء دے وجود بابرکت نے اور اللہ تعالیٰ نے ہر نبی نوں کوئی نہ کوئی اعزاز عطا کیتا ہے
जितनिया सिफात जितनिया खूबियां तमाम अंबिया के अंदर ने खूबियां और मजीद खूबियां इकट्ठिया करके अल्लाह ने सोने मुहम्मद के अंदर पैदा कर दी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। लेकिन अंबिया दे अजसाम और वजूद उन्हां दे हवाले नाल एक रवायत तुहाडे सामने रखना चाहना। रहमत कायनात जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, आप फरमांदे ने कि अंबिया दे वजूद नू मट्टी खांदी नहीं खांदी। इस ज़मन दे अंदर एक हदीस है सैयदना हज़रत अबू मूसा रज़ी अल्लाहु तआला वो बयान कर दें, नबी पाक अलैहि सलातु वस्सलाम एक दिन एक देहात दे अंदर गए, एक देहाती बंदा उन्हें नबी पाक अलैहि सलातु वस्सलाम की बड़ी खिदमत की थी, बड़ी तवाजो की थी। नबी पाक अलैहि सलातु वस्सलाम बड़े राजी हुए, बड़े खुश हुए। आप फरमांदे ने सुने कि मदीने आवे तो सानू भी मिली, असी भी तेरी खिदमत करांगे। ਇਹ ਦਿਹਾਤੀ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਆ ਗਿਆ, ਸਿਹਾਬਾ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਸੁਣਿਆ ਉਹ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਜਾਏ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੂੰ ਇਹ ਮਿਲੇ, ਆਪ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਉਠਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਏ, ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਉਠਣੀ ਵੀ ਦੇ ਦਿਓ, ਬੱਕਰੀਆਂ ਵੀ ਦੇ ਦਿਓ। ਇਹ ਲੈ ਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਰਹਿਮਤ ਕਾਇਨਾਤ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਫਰਮਾਣ ਲੱਗੇ, ਇਹ ਤੇ ਬਣੀ ਇਸਰਾਇਲ ਦੀ ਬੁੜੀਆ ਤੋਂ ਵੀ ਗਿਆ ਗੁਜ਼ਰੇ। ਸੁਣਿਓ ਬਣੀ ਇਸਰਾਇਲ ਦੀ ਬੁੜੀਆ ਦਾ ਕੀ ਵਾਕਿਆ ਹੈ। नबी पाक अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया, सैयदना हज़रत मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम जो बनी इसराइल नू लेके मिस्र तो रवाना होने लगे ना, ते राह भुल गए, रस्ता भुल गए। बड़ा तलाश किया लेकिन रस्ता लभ्या। हजरत मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम परेशान हो गए, अपने बनी इसराइल दे उलमा नूं बुलाया, कहण लगे की माजरा है, रस्ता नहीं मिल रहा। बनी इसराइल दे उलमा कहण लगे कि इहदी वजह इह वे कि हजरत यूसुफ अलैहि सलातु वस्सलाम जदों उन्हां दी वफात दा वक्त आया ना, ते उन्हां वसीयत फरमाई सी कि जदों तुसीं मिस्र दे अंदरों जाणे ते मैनू भी नाल लैके जाने। मतलब हजरत यूसुफ अलैहि सलातु वस्सलाम दी जिस्म पाक नू आप दे वजूद पाक नू मिस्र दे अंदर ही एक मुकाम ते दफन कीता होया सी, और परमान लगे मैनू भी जिधर जाना है नाल लैके जाने। ते हजरत मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम परमान लगे, फिर तुहानू पता है हजरत यूसुफ अलैहि सलाम दी कबर किथे? कि उलमा कहण लगे सानू ते नहीं पता। एक औरत है बनी इसराइल दी, बहुत ज्यादा उम्र दी औरत है, उन्हें हजरत यूसुफ अलैहि सलातु वस्सलाम दी कबर दे बारे पता है। हजरत मूसा अलैहि सलाम ने उस बीबी नु बुलाया, ये औरत आ गई। हजरत मूसा अलैहि सलाम फरमान लगे, बीबी हजरत यूसुफ दी कबर दे बारे सानू दस। ये कहण लगी मैं दसांगी जरूर, लेकिन एक शर्त। हजरत मूसा अलैहि सलाम फरमान लगे, दसो की शर्त है? कहण लगी जन्नत दे अंदर मैनू तुहाडा गवांड चाहिए, जन्नत दे अंदर मैनू तुहाडा पड़ोस चाहिए, गवांड चाहिए। हजरत मूसा नूं इह गल नागवार गुजरी। आसमान वाले रब ने आसमाना तो वही नाजल करके कहा, सुनिया हामी भर लो, मैं इंशाल्लाह। मेरे पैगंबर सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने वही करके फरमाया, मूसा ये बीबी नूं कह दे मैं इस बीबी नूं तेरा गवांड दे सकदा। हजरत मूसा अलैहि सलाम ने हामी भर ली। बीबी कहण लगी ओ फलां दरिया दे करीब जड़ी झील है,
ਉਥੋਂ ਪਾਣੀ ਨਿਕਾਲੋ, ਪਾਣੀ ਨਿਕਾਲਿਆ ਗਿਆ, ਉਥੋਂ ਜਗ੍ਹਾ ਖੋਦੀ ਗਈ, ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਕਬਰ ਉਹ ਆਇਆ ਹੋ ਗਈ, ਵਾਜ਼ਿ ਹੋ ਗਈ। ਫਿਰ ਤਾਬੂਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਜਿਸਮ ਪਾਕ ਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਠਾਇਆ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੇ ਤਾਬੂਤ ਨੂੰ ਉਠਾਇਆ, ਸਾਰੇ ਰਸਤੇ ਰੋਸ਼ਨ ਹੋ ਗਏ, ਵਾਜ਼ਿ ਹੋ ਗਏ। ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅੰਬੀਆ ਦੇ ਜਿਸਮ ਬਾਬਰਕਤ, ਅੰਬੀਆ ਦੇ ਜਿਸਮ ਬਾਬਰਕਤ ਨੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਲਿਜਾਇਆ ਗਿਆ ਜਿੱਥੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਸਹਾਕ ਦੀ ਕਬਰ ਸੀ, ਹਜ਼ਰਤ ਯਾਕੂਬ ਅਲੈਹਿਮ ਅਸਲਾਮ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਸਨ, ਉੱਥੇ ਲਿਜਾ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਦਫ਼ਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਅੰਬੀਆ ਦੇ ਅਜਸਾਮ ਬਾਬਰਕਤ ਨੇ, ਔਰ ਹਰ ਨਬੀ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਅਜ਼ਮਤ ਵਾਲਾ ਬਣਾਏ। ਲੇਕਿਨ ਜਿੰਨੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸਾਰੇ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਅਤਾ ਕੀਤੀਆਂ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਕਟੀਆਂ ਕਰਕੇ ਰੱਬ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਅਤਾ ਕੀਤੀਆਂ, ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਤਵਜੋ ਕਰਨਾ, ਹਬੀਬੇ ਕਰੀਮਿਆ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਸੀਨਾ ਪਾਕ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਨਾਜ਼ਿਲ ਫਰਮਾਇਆ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਮਾ ਅਰਸਲਨਾ ਇਲਾ ਰਹਿਮਤਨ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ, ਫਰਮਾਇਆ ਸੁਣਿਆ ਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਹਾਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਰਹਿਮਤ ਬਣਾ ਕਰਕੇ ਭੇਜੀਏ। ਏਡਾ ਬਾਬਰਕਤ ਜਿਸਮ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ, ਏਡਾ ਰਹਿਮਤਾਂ ਵਾਲਾ, ਏਡਾ ਬਰਕਤਾਂ ਵਾਲਾ ਜਿਸਮ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ, ਰਹਿਮਤ ਕਾਇਨਾਤ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਸਿਆਬੀ ਹਜ਼ਰਤ ਕੈਸ ਬਿਨ ਸਾਦ ਰਜ਼ੀਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਹਿਜਰਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮੱਕਾ ਪਾਕ ਤੋਂ ਨਿਕਲੇ ਨੇ, ਚਲਦਿਆਂ ਚਲਦਿਆਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦਾ ਇੱਕ ਗੁਲਾਮ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਗੁਜ਼ਰੇ, ਊਂਠ ਚਰਾਉਂਦਾ ਫਿਰਦੇ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਯਾਰ ਊਠਣੀ ਲੈ ਕੇ ਆ, ਦੁੱਧ ਪਿਲਾਓ। ਇਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਐਸੀ ਊਠਣੀ ਕੋਈ ਨੀ ਜਿਹੜੀ ਦੁੱਧ ਦੇਵੇ। ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਊਠਣੀ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਕਮਲ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਥਣਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੁੱਧ ਮੌਜੂਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆ ਨਾ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸੂਟ ਨੂੰ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ। ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਮੁਬਾਰਕ ਊਠਣੀ ਦੇ ਥਣਾਂ ਨੂੰ ਲਗਾਏ ਨੇ, ਰੱਬ ਨੇ ਥਣਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਧੋ ਦੁੱਧ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਏ। ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਊਠਣੀ ਦੇ ਤਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਗਾਏ, ਨਾਲੇ ਦੁਆ ਪੜੀਏ, ਦੁੱਧ ਧੋਇਆ। ਗਦਰ ਤੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਇੱਕ ਪੱਥਰ ਦਾ ਬਰਤਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪ ਵੀ ਪੀਤਾ। ਸੱਜਣਾ ਸਿੱਧੀ ਕੇ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਾਇਆ, ਇਸ ਗੁਲਾਮ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਾਇਆ ਤੇ ਗੁਲਾਮ ਬੜਾ ਗਰਾਨ ਹੋਇਆ, ਬੜਾ ਮੁਤਾਜਬ ਹੋਇਆ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਜੇ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਡਰੈਸ ਦੱਸਣਾ ਜੇ, ਆਪਣਾ ਪਤਾ ਦੱਸਣਾ ਜੇ, ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੱਸਣਾ ਜੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ? ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਗਰ ਤੂੰ ਵਾਅਦਾ ਕਰੇਗਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਡਰੈਸ ਦੱਸਣਾ, ਨਾਮ ਦੱਸਣਾ, ਪਤਾ ਦੱਸਣਾ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਰਸੂਲ ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲੁਲਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਜੋ ਆਪਣਾ ਤਾਰਫ ਕਰਾਇਆ ਨਾ, ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਏ ਵਾਕਈ ਮੈਂ ਗਵਾਹੀ ਦਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਹੋ, ਤੇ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਮੌਜਜ਼ਾ ਦਿਖਾਏ ਨਬੀਆਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਔਰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦਾ।
और कोई काम नहीं कर सकता। यकीनन तुसी अल्लाह दे रसूल हो, मैं गवाही देना वा ते तुहाडे इस बात दी तायीद करना वा। इंज कहलो कहंदा पै सुनया मैं तुहाडी सात पाक ते मां लेके आ गया वा, कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया। ऐ नबी पाक दे हत्थां दी बरकत वे करके इस गुलाम नु ईमान दी दौलत मिल गई है। क्यों ना ईमान दियां दौलतां मिलदियां। कुरान कहंदे वा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिल आलमीन। अल्लाह मैं कुर्बान जावा सैयदना हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला को बयान कर देने रहमत कायनात जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन चलते चलते मेरे को आए ते मैं उकबा बिन अबी मोई दियां बकरियां चराया करदा सां। नबी पाक ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने अब्दुल्लाह को बकरी लेके आ सानू दूध पिलाओ। हजरत अब्दुल्लाह कहन लगे सुनया मेरे कोले जदी बकरी कोई नहीं ते बकरियां वैसे भी अमानत ने, मैं किसे दियां बकरियां चरांदा फिरना वा। नबी पाक ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने अब्दुल्लाह दी बकरी ले आ जड़ी जिन्हें जनाब हले तक बच्चा पैदा ना किया होए, बच्चा जन्म ना दिता होए। अल्लाह अल्लाह नबी पाक ने सलातो व सलाम दे सियाबी हजरत अब्दुल्लाह फरमांदे ने मैं बकरी लेके आया वा। नबी पाक ने सलातो व सलाम ने इस बकरी नु हाथ लगाए, अल्लाह ताला ने इहदे हवाले तिंदर दुध पैदा कर दिता है। नबी पाक ने सलातो व सलाम ने दुध दोए, मैं भी पीता है। अबू नबी पाक ने सलातो व सलाम दे नाल जड़े साथी ने उन्हें भी पीता है। अल्लाह अकबर अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। सहाबी कहंदे ने रहमत कायनात ने जदों हाथ लगाया ना इहदा कमाना दुध दुध हो गए। जदों नबी पाक ने दुध दो लिया फरमांदे ने इबलीस अल्लाह नबी पाक ने सलातो व सलाम ने थना नु हुक्म दिता सुकड़ जाओ। पहली हालत अंदर जो नबी पाक दी जुबान विचों जुमले निकले ने ओ बकरी अपनी पहली हालत अंदर आ गई है। ऐ मेरे पैगंबरी सलातो व सलाम दे जिस्म दियां बरकात ने आइए गौर करना। सैयदना हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु नबी पाक दी मोहब्बत दे अंदर अल्लाह दी कसम बादशाह वाली जिंदगी छोड़ करके गुलामी दी जिंदगी दे अंदर आ गए। बड़े इम्तिहानां दे अंदरों गुजरे, बड़ियां आजमाइशां दे अंदरों गुजरे। इन करके गुजरदे गुजरदे इम्तिहानां ते आजमाइशां दे अंदरों यहूदियां दे गुलाम बन गए ने। इधर नबी पाक ने सलातो व सलाम मदीना पाक के अंदर तशरीफ लै करके आए ने। अल्लाह अकबर रहमत कायनात ने सलातो व सलाम नु वेखिया हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला ने आके अपना सारा वाकया बयान किया। बड़ा लंबा वाकया हजरत सलमान दे मुसलमान होने का। लेकिन मैं अज के खुतबा जुमा के अंदर नबी पाक के जिस्म दियां बरकात बयान करना चाहना वा। नबी पाक खरीद लिए इस इवज के अंदर के एक खुजरां का बाग लगाया जाएगा। उस बाग के अंदर हजरत सलमान काम करेंगे, जितों फल देने लग जाएगा। हजरत सलमान आजाद हो जाएंगे। अल्लाह अकबर रहमत कायनात जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी पाक फरमांदे ने मेरे सहाबा ले आओ अपने वीर सुलेमान सलमान दी मदद करो ना। सहाबा अपनी अपनी तौफीक दे मुताबिक खजूरां दे पौधे लेके आंदे जांदे ने। नबी पाक ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हत्थां नाल खजूरां लगांदे जांदे ने। अल्लाह नाम कुर्बान जावा ऐ खजूर दा दरख्त जिहड़ा सब तो देर नाल फल देंदा है। इक नबी पाक दे सहाबी बयान करदे ने जिस साल नबी पाक ने खजूरां अपने हत्थां नाल लाईयां ने उस साल ही खजूर दे दरख्तां ने फल देना शुरू कर दिता है।
उसे साली और खजूर दे दरख्ता ने फल देना शुरू कर दिता है सवाए एक दरखत दे। नबी पाक सलाम ने वेखिया ना इस दरखत नु फल कोई नहीं लग्या। नबी पाक फरमांदे ने मेरे सहाबाए की माजर आए बाकी सारे दरख्तां नु फल लग गए ने लेकिन एक दरखत नु फल नहीं लग्या। हजरत उमर कहंदे सोणिया ये दरखत मैं लगाया सी मेरे पैगंबर ने उखाड़िया दरखत दोबारा अपने खत्ता ना लगा देता है। ये अल्लाह की कसम हदीस पाक के अंदर आंदे उसे साली उस दरखत ने फल देना शुरू कर दिता है। वमा अरसलना का इल्ला रहमतन लिल आलमीन। नबी पाक ने सलातो सलाम दा बा बरकत जिस्म रहमतां वाला जिस्म हजरत सुलेमान बिन अमर बयान कर दे ने मैनू मेरी वालदा मोहतरमा ने वाकया सुनाया ऐने करके रहमत कायनात ने सलातो सलाम नबी पाक ने सलातो सलाम हज दे मौके ते अज चलदियां चलदियां एक औरत नबी पाक ने सलातो सलाम दे कोल आ गई। आके कहंदी सुनिया मेरा बच्चा दीवाना है मेरा बच्चा पागल है महबूब जी इंज करो ना दम कर दियो दुआ दे दियो मेरा बेटा ठीक हो जाए मेरे बल वेखिया डे ध्यान करिया डे। रहमत कायनात ने सलातो सलाम फरमांदे ने बीबी पानी लेके आओ इन्हें जनाब पत्थर दे बर्तन अंदर पानी ले आंदे मेरे पैगंबर ने सलातो सलाम ने उस पानी दे अंदर अपना लुआब मुबारक डालिए। अल्लाह मैं कुर्बान जावा किस मुंह दे अंदरों लुआब मुबारक निकले किते बारे कुरान कंदा फन नजमी इजा गवा माजल्ला साहिब हुकुम वा मा गवा वा मा यंतिकुअनिल गवा इनकुम वा इल्ला वागियो उस बर्तन उस पानी नबी पाक ने सलातो सलाम ने डालिए फिर मेरे पैगंबर ने सलातो सलाम ने पानी मंगवाए। रहमत कायनात ने सलातो सलाम ने अपना चेहरा मुबारक धोया है। अल्लाह मकबला वो चेहरा जेड़ा आसमान वल उठे अल्लाह किबला तब्दील कर देवे खाते डरा तकल्लुबा वज के कबे समा वाला तू वली अल्लाह का किबला तर तर जागा वो चेहरा जिदे बारे कुरान कंदा वदा या नील अल्लाह के भेजने की वसरा जमनी ओ चेहरा नबी पाक दा जिस चेहरे नु वेख के कदरत जाबर ने कहा सी मैं जमीन दे चन नु वेखिए आसमान दे चन नु वेखिए जमीन दा चन आसमानां दे चन नाल सोहना नजर आए आसमान दे चन दे अंदर दाग नजर आए ने मुहम्मद दा चेहरा साफ नजर आए। ओ चेहरा मेरे पैगंबर दा जिस चेहरे ते मैकानिया दियां नजरां पईयां ने ते कहण ते मजबूर एडा सोना चेहरा झूठ बोलन वाला हो सकता नहीं हो सकता। गल नबी पाक दे चेहरे दी आईए ते मैं तुहानू वाकया सुनाना चाहना बड़ा प्यारा इंशाल्लाह तुहाडा ईमान ताजा हो जाएगा सीना ठंडा हो जाएगा मेरे तुहाडे पीर उमर शाह जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी पाक ने सलातो सलाम दे सहाबी हजरत तारिक बिन अब्दुल्ला अल मुहारबी रज़ियल्लाहु ताला को बयान कर दे ने असी मदीना पाक दे करीब आ करके डेरे लगाए ने अल्लाह इसे दौरान असी वेख्या मेरे वल वेख्या जरा जाग के बेदार हो के होशियार हो के वाकया समाज करना ते अपना ईमान ताजा करके लै जाना। नबी पाक ने सलातो सलाम दे सहाबी हले तक मुसलमान
मुसलमान नहीं सी होए मुसलमान होने तो पहले दी गल सुनांदे ने फरमांदे ने रहमत ते कायनात रे सलातम सलाम दे शहर मदीना दे करीब असी आके डेरा लगाए असी वेखियां की ए एक खूबसूरत शक्ल वाला नौजवान साडे वल आए अल्लाह हू अकबर ला हेड करीब आके खड़ा हो गए ते पुछदे ने कहंदे ने तुसी कौन हो ते किथे आए हो ते किस गरज नाल आए हो असां दस्या असी तजारत दे करन नाल आए आ ते ऊंट दी ऊंठां दी खरीदो फरोख्त करन वास्ते आए आ इस जनाब इंसान ने एक ऊंट सुरख ऊंट अल्लाह हू अकबर ला इहदे वल इशारा कीता किन्ने पैसे लोगे असी पैसे मंगे ने इना तकरार कोई नहीं कीती ऊंट दी नकेल पकड़िए ते वापस चले गए ने अल्लाह हू अकबर ला हुण सौदा तय हो गए ते कदर ते तारक फरमांदे ने मैनू अल्लाह दी कसम नबी पाक दी जुबान दी मिठास ते आप ते चेहरे दा हुस्न वेख करके असी भुल ही गए आ इहदा एड्रेस ही लै लईए इहदा नां ही पुछ लईए जदों नबी पाक चले गए ने ना अल्लाह हू अकबर ला ते आपस दे अंदर इसी गल्लां करन लगे यार एडा महंगा ऊंट दे दित्ता है ना उहदा नाम पुछिए ना एड्रेस पुछिए लगदे साडे पैसे जाया हो जाणगे लगदे सानू ऊंट दी कीमत नहीं मिलनी इसे दौरान एक वडेर उम्र दी औरत खड़ी हो करके कहनी ओ काफले वाले हो मत कोई गल करना अगर ओ नौजवान तुहानू पैसे ना देवे ओदे पैसे मैं दे छड्डांगी ओदी जमानत मैं देनी आ ओदे हिस्से दे पैसे मैं दे छड्डांगी बीबी तू साडे नाल आईए ओनू जान दी कोई नहीं ते ओदियां गरंटियां किवें देंदी पई ए ते बीबी कहंदी ए ओ तुहाडे नाल सौदा करदा पिया सी मैं ओदा मुखड़ा वेखदी पई सी मैं ओदा मुखड़ा तकदी पई सी ते एडे सोहणे चेहरे वाला बंदा दगाबाज नहीं हो सकदा एडे सोहणे चेहरे वाला बंदा ਕੇ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਤਾਰਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਬਹਿਸ ਤਕਰਾਰ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਆ ਯਾਰ ਸਾਡਾ ਊਂਟ ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਇਆ ਹੋ ਗਿਆ ਪੈਸੇ ਜ਼ਾਇਆ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਇੱਧਰ ਸ਼ਾਮਾਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਆਣ ਵਾਲਾ ਆਏ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਐ ਖਜੂਰਾਂ ਰੱਖ ਲਓ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਭੇਜੀਏ ਜਿੰਨੀਆਂ ਖਜੂਰਾਂ ਖਾਣੀਆਂ ਨੇ ਖਾ ਲਓ ਬਾਕੀ ਤੋਲ ਲਓ ਤੇ ਆਪਣੀ ਊਂਟ ਦੀ ਕੀਮਤ ਪੂਰੀ ਕਰ ਲਓ ਤੇ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਸਾਡੇ ਊਂਟ ਦੀ ਕੀਮਤ ਆ ਗਈ ਨਾ ਅਸਾਂ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਉਸ ਨਬੀ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਬਗੈਰ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਖੁਦ ਬਾਹਰ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸਨ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਲਾ ਇਹ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਏਡਾ ਪਿਆਰਾ ਚਿਹਰਾ ਬੇਗਾਨੀਆਂ ਵੀ ਵੇਖੀਏ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਸਚਾਈ ਦੀਆਂ ਗਵਾਹੀਆਂ ਤੇ ਗਰੰਟੀਆਂ ਦੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਵਤਾਈਆਂ ਨੀ ਲੱਲਾ आगे पे इतनी गे वासरा जमुनी राम एडा सोना चेहरा नबी पाक दा ए ओ चेहरे जिस चेहरे दे नाल अल्लाह दी कसम पानी लगे सहाबा उस पानी नु जमीन ते नहीं डिगण देंदे अपने चेहरियां ते जिस्मां ते मल लैंदे ने अज नबी पाक ने ए अपना चेहरा मुबारक तोए हजरत तारक फरमांदे ने नबी पाक दे चेहरे दे नाल लागे डिगण वाला पानी इस पत्थर दे बर्तन ते डिगरीए नबी पाक ने सलातम सलाम पर गए ना आ फरमाते ने ले बीबी ए पानी ले जा ते अपने बच्चे नु इते नाल गुस्ल दलवा देना अल्लाह हू अकबर ला तवज्जो करे आडे गौर करे आडे मेरे पैगंबर ने सलातम सलाम दे जिस्म दियां बरकात रहमत दे कायनात दे जिस्म दियां बरकतां हजरत सुलेमान फरमांदे ने इंज करके मेरी वालिदा मोहतरमा फरमांदियां जदों नबी पाक ने ए पानी वाला बर्तन इस बीबी दे हवाले कर दित्ता ना ले बच्चे वास्ते दुआ कीती है ते मेरी वालिदा कहण लगी आ थोड़ा जिया पानी मेनू भी दे चढ़ने इस बा बरकत पानी दे लो मेरी वालिदा ने उस पानी दे अंदर अपनी उंगली डबोई है उंगली डबो करके अपने बेटे ते मुंह नु लगा दीती है ते फरमाया कर दिया सन उस पानी दी बरकत दी वजह करके अल्लाह ताला ने मेरे सारे बच्चियां विचों उस बच्चे नु ज्यादा नेक बना दिता है
अल्लाह को अकबर अल्लाह। ये ते छोटी जी बरकत क्यों बच्चा नेक हो गया। कायनात दे लोग फरमांदे ने मेरी वालिदा मोहतरमा ने दसिया उस बच्चे दे बारे जिहड़ा दीवाना सी पागल सी ओनू कुचल दिता गया उस पानी दे नाल। नबी पाक दे जिस्म दे नाल लगन वाला पानी, नबी पाक दे जिस्म नाल लगन वाला पानी वी एडा पाक बरकत बन गया। अल्लाह ने उस बच्चे दा पागलपन खत्म कर छड़िया है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। बाबरकत जिस्म नबी पाक दा, रहमत वाला जिस्म नबी पाक दा, एडा बाबरकत जिस्म है अट किसे दे जिस्म नु पसीना वे बदबू आंदी है। मेरे नबी दे जिस्म दे अंदर पसीना आवे खुशबू आंदे खुले आंदे एडा बाबरकत जिस्म नबी पाक दा रहमत कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह दी कसम नबी पाक एडे बाबरकत जिस्म वाले जिस गली महल्ले विचों गुजर जांदे सन पता लगदा सी नबी पाक गुजर गए। घर ना मिलदे मस्जिद नबी अंदर ना मिलदे गलियां महलां अंदर निकल जांदे जिधर जिधर खुशबू आंदी जांदी उधर उधर नबी पाक मिल जाया करदे। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ते सैयदना हजरत अनस सब कहदे रजी अल्लाह तआला رضی اللہ تعالی کو بیان کر دینے حبیب کریم جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابی حضرت انس رضی اللہ تعالی کو فرماندے نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اکثر اوقات حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا دے گھر دے اندر آ کر کے دوپہر دا آرام کریا کردے دوپہر دا قیام کریا کردے۔ اللہ اللہ ایک دن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام این کر کے لیٹے ہوئے نے دوپہر دا وقت میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ सलाम दी पेशानी मुबारक ते पसीना मुबारक आए। अल्लाह अल्लाह नबी पाक ने सलातो सलाम दे सियाबी फरमांदे ने सजीदा उम्मे सुलेम रजी अल्लाह तआला अनका ने वेखिया ना नबी पाक दी पेशानी मुबारक तो पसीना उतारना शुरू कर दिता। नबी पाक दा पसीना इकट्ठा करना शुरू कर दिता शीशी दे अंदर बर्तन दे अंदर डालना शुरू कर दिता। वाह उम्मे सुलेम ने तेरे सदका दा तेरी अजमत तो सदके जावां तेरे मुकाम तो सदके जावा। अल्लाह की कसम एक नबी पाक दी ज़ियारत करना एक नबी पाक दे जिस्म ते आप दी पेशानी ते हाथ लगाना अल्लाह ये बड़ी वड्डी शहादत है बहुत बड़ी शहादत है। और जिन्हें नबी पाक नू सिर्फ दूरों वेख ही लिया ना ते कलमा पढ़ लिया ओहदे ते जहन्नम दी अग हराम हो गई ते जिन्हें नबी पाक दी पेशानी नू हाथ ला के सोने दा पसीना साफ कीता अल्लाह अकबर। ला उन्हां दी किस्मत ते क्या कहने उन्हां दे मुकद्दरां दे क्या कहने उन्हां दे नसीबां दे क्या कहने। हजरत अनस बयान करदे ने हबीबे किबरिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातो सलाम दी सहाबिया सय्यदा उम्मे सुलैम रजी अल्लाह तआला अनका ने मेरे पैगंबर दा पसीना उतारना शुरू कर दिता। और लिखण वाले लिखे नबी पाक ने सलातो सलाम अल्लाह तआला ने वैसे बड़ा सोहना बनाए ते जदों नबी पाक दी पेशानी ते पसीना हुंदा सी ते नबी पाक दी पेशानी ते पसीने ते कतरे इंज सड़दे सन जिन्हें आसमाना ते सितारे सजदे ने। मां उम्मे सुलैम ने मेरे पैगंबर दा पसीना उतार करके शीशी दे अंदर बर्तन दे अंदर डालना शुरू कर दिता। नबी पाक बेदार हो गए रहमत दे कायनात ने अग खोली नबी पाक ने लब खोले आपने रहमत रहमत दे मोती रो लिया। फरमांदे ने उम्मे सुलैम की गल है पसीना इकट्ठा कर दी पई है की करना है सुनिया इस पसीने नू खुशबू दे अंदर मलावांगी जदों तुहाडा पसीना खुशबू दे अंदर मेरे डायका कायनातियां खुशबूआं मिलके इस खुशबू दा मुकाबला नहीं कर सकणगियां।
अरसलनाक इल्ला रहमतल लिल आलमीन। बाबरकत जिस्म मेरे पैगंबर दा सब तो आला मुकाम वाला ते शान वाला मेरा नबी सब तो आला मुकाम वाला ते शान वाला मेरा नबी सब तो आला मुकाम वाला ते शान वाला मेरा नबी साडे वर्गे नकम्मियां नूं बख्शान वाला मेरा नबी सब तो आला मुकाम वाला ते शान वाला मेरा नबी मेरा नबी नबी रहमती मेरा नबी ता कयामत मेरा नबी नबी रहमती मेरा नबी ता कयामत रोज महशर जाम कौसर पेलान वाला मेरा नबी सब तो आला मुकाम वाला निशान वाला मेरा नबी नबी पाक दे जिस्म दियां बरकात कता तनुसी है तीर लगिया अख दा डेला तली ते रखिया कता तनुसी है तीर लगिया अख दा डेला तली ते रखिया निकली अख नो लो आप लाके लगान वाला मेरा नबी सब तो आला मुकाम वाला शान वाला मेरा नबी शान मतनी दसिया अल्लाह शान मतनी दसिया अल्लाह उच्चा है शान जग तो अल्लाह यार चननो इशारा करके गिरान वाला मेरा नबी यार चन्न इशारा करके गिरान वाला मेरा नबी मुठी च पत्थरा कलाम कीता शजरा सोने नू सलाम कीता उंगलियां चुल उंगलियां चुल चश्मे यारो चलान वाला मेरा नबी सब तो आला मुकाम वाला ते शान वाला मेरा नबी फरमाया वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन। बाबरकत जिस्म नबी पाक ने सलातो सलाम दा हजरत अनस रजी अल्लाह तआला बयान कर दे ने रहमत कायनात ने सलातो नबी पाक दा जिस्म बरकतां वाला रहमतां वाला जिथे पैर होवे उथे खैर होवे। अजकल दे पीर जिथे पैर उथे उजाड़ है उथे बेबरकती पाकिस्तान सारा पीरां नाल भरिया ते महंगाई वेखो किथे पहुंची है? पीर होए ते इंदा जिथे पैर होए उथे जिथे पैर होए उथे खैर होए हर किलोमीटर ने बाबे और बिठे ने जिन्ने बाबे वधदे जांदे ने उन्नी महंगाई वधदी है जिन्ना पीरां दे अंदर अज़ाबा हुंदा जांदा उन्ना महंगाई दे अंदर इहदा मतलब एक नंबर पीर ओ बोलो जेड़ा एक नंबर पीर हुंदे उहदा वजूद बरकत वाला वजूद बायसे खैर हुंदे बायसे रहमत हुंदे अल्लाहु अकबर अल्लाह तवज्जो करना गौर करना हबीबे गुरिया जनाब मुहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अनस रजी अल्लाह तआला नबी पाक ने सलातो व सलाम दे सहाबी मेरे पैगंबर दे खादिम खास सैयदना अनस रजी अल्लाह तआला को बयान करदे ने एक दिन मदीने दे करीब एक मुकाम ते नबी पाक ने सलातो व सलाम दे सहाबा को पानी मुक गया पानी खत्म हो गया सहाबा कहंदे ने सुनया प्यास लगी है पन पानी कोई नहीं मेरे पैगंबर फरमा पानी लेके आओ ना अल्लाह ला पानी तलाश करते हैं करते हैं इतना को पानी मिले हदीस पाक दे अल्फाज ने नबी पाक ने सलातो व सलाम दा पूरा खत उस पानी दे अंदर डुब नहीं सके आओ बस उंगलियां नबी पाक ने सलातो व सलाम ने पानी दे अंदर रखिया ने अल्लाह हु अकबर ला मेरे पैगंबर ने उंगलियां रखिया ने अल्लाह ताला ने उंगलियां नु पानी दे चश्मे बना छड्या है उंगलियां नूं पानी दे चश्मे बना छड़िए हजरत मूसा अलैहि सलातो व सलाम दी कौम नूं प्यास लगी ना ते हजरत मूसा कहण लगे अल्लाह ए मेरी कौम पानी मंगदी पई है अल्लाह फरमांदे ने मूसा इंज करना फकुल नजर बेआसा कलहा जड़ इंज करो ना पत्थर ते सोटा मारो मैं पानी दे चश्मे जारी कर देवांगा अल्लाह पत्थर ते सोटा मारे अल्लाह कारण पानी दे चश्मे कर लेते ने ते बुजुर्ग बड़ी प्यारी गल कर गयो बच्चा आसा ताजब किस गल दा ओए बच्चा आसा ताजब किस गल दा पत्थरों विचों पानी नित चलदा ओए पंजा उंगलां चो निकलियां पंज नहरां ओए पंजा उंगलियां चो निकलियां पंज नहरां ए उंगलियां मेरे पीतियां ओए आ अगले हदीसां तो सुन सजना जे गल्लां सुननियां मदनी पीरियां ओ जिदी उम्र दी कसम खुदा चावे जिदियां उंगलियां चन चीरियां पमा अरसलना का इल्ला रहमत लिल आलमीन चश्मे जारी हो गए पानी निकल लग गए अचानक दसना किन्ने लोग सुन जिन्ना ने उस दिन पानी पीता हजरत फरमांदे ने असी 300 लोगों ने नबी पाक दियां उंगलियां चो निकल वाले पानी नु पीता अल्लाह हु अकबर ला मैं कुर्बान जावा कायनात दे लोगो ऐ जे मेरे पैगंबर दे जिस्म दियां बरकतां ऐ जे नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम दे जिस्म दियां बरकात आइए गौर करना तवज्जो करना रहमत ए कायनात जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐ जड़ी मैं हदीस मानू सुना लगया वा अल्लाह दी कसम सुन के तुहाडा ईमान ताजा हो जाएगा सहाबा दी असमत ते क्या कहने हजरत अली दी असमत ते क्या कहने हजरत उस्मान ते हजरत अबू बकर उमर दी असमत ते क्या कहने मां आयशा मेरे पैगंबर दियां बीवियां दी गरोना दी असमत ते क्या कहने मेरे पैगंबर दियां बेटियां ते आप दियां नवासियां ते नवासियां दे ते क्या कहने आले जाफर आले अब्बास आले अकील आले अली दी इस्मत ते क्या कहने अनस बिलाल दी इस्मत ते क्या कहने अमीरे माविया ते गदर ते अबू सुफयान दी इस्मत ते क्या कहने ओए मेरे पैगंबर अल्लाह दी कसम एडी इस्मत वाले ने एडी शान वाले ने सहाबी कहंदे ने एक दिन नबी पाक के सहाबी दी दावत ते गए ने नबी पाक दे सामने खाना रखिए ते इस खाने दिनरो सुभान अल्लाह अलहम्दुलिल्लाह दियां आवाजां दियां पईयां ने अल्लाहु अकबर ला मैं कुर्बान जावा मैं कहना वा मैं अपनी मोहब्बत नाल कहना वा अबू बकर ते ओ ने जिन्ना नबी पाक दे पीछे नमाज़ां पढ़ियां ने उन्हां दी शहादत उमर उस्मान अली और दीगर नबी पाक दे सहाबा दी मज़ा अजवाजे मुताखरात नबी पाक दियां बेटियां आप दे नवासे नवासियां जिन्ना नबी पाक दे निस्बत उन्हां दी अज़मत ते क्या कहने लेकिन ते खाना भी समझदा पे अज मैनू सोने मुहम्मद ने खाना आए।
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एटा बा बरकत जिस्म मेरे मुहम्मद पाक दा एटा असमत वाला जिस्म मेरे मुहम्मद पाक दा। आगे तवज्जो करना बुखारी पाक दी हदीस तुहानू सुनावा मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक रे सलातो सलाम दे सहाबी हजरत जाबर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह तआला को बयान कर दे ने मैदान उहद दे अंदर मेरे बाबा सैयदना हजरत अब्दुल्लाह जामे शहादत नोश कर जांदे ने अल्लाह अकबला फौत होए शहादत जनाब शहादत दे दर्जे ते पाए जोए ने इतर शहादत दे बाद मेरे ते जिम्मेदारियां बढ़ गईयां ने एक ते घर दे अंदर 8-9 बैखना ने फिर मेरे वालदे ग्रामी दे सिर ते कर्जा बढ़ाए रोजाना ही कर्जे आले दरवाजे ते आए रहंदे ने अल्लाह अकबला रोजाना ही तंग करदे ने कर्जे वाले अल्लाह दी कसम जदों बाप तुर जांदे जिम्मेदारियां बच्चियां ते आ जांदियां ने फिर हौसले पस्त हो जाया करदे ने हौसले कम हो जाया करदे ने बाप जिंदा होए ते बंदे नूं फिकरां कोई नहीं होंदियां टेंशनां कोई नहीं होंदियां अल्लाह अकबला दुआ करो जिन्हां ते जिंदा ने अल्लाह सिद्दगियां दे अंदर बरकतां अता फरमाए या अल्लाह जिन्हां ते मापे जिंदा ने उन्हां ते साए उन्हां दे बच्चियां ते तादेर सलामत रखना ते जिन्हां ते टुर गए ने अल्लाह उन्हां दीयां कबरां नूं जन्नत दे बाग बना देना जिन्हां दे बीमार ने अल्लाह उन्हां नूं शिफाए कामला जिला अता कर देना अल्लाह अकबला हजरत जाबर फरमांदे ने मेरे वालदे ग्रामी ने करदा बड़ा देना ते रोजाना करदा लैण वाले दरवाजे ते आए रहिंदे ने अल्लाह अकबला औंतियां चेते जद वफावां बाप दियां अथरू निकलणे वेख के रावां बाप दियां औंतियां चेते जद वफावां बाप दियां अथरू निकलण वेख के रावां बाप दियां उसे विच वी बाप मुहब्बतां करदा ए धुप्पां बारिश सर्दियां सब कुछ करदा ए संगणे रुख ते वांगू छावां बाप दियां अथरू निकलण वेख के रावां अथरू निकलण वेख के रावां बाप दियां बाप कदी भी हिम्मत टुटण देंदा नहीं बाप कदी भी हिम्मत टुटण देंदा नहीं रहता सिर ते कदी भी डिगण देंदा नहीं बाप कदी भी हिम्मत टुटण देंदा नहीं रहता सिर से कदी भी डिगण देंदा नहीं कंड नहीं लगण देंदियां बावां बाप दियां कंड नहीं लगण देंदियां बावां बाप दियां अथरू निकलण वेख के रावां बाप दियां औंदियां चेते जद वफावां बाप दियां अथरू निकलण वेख के रावां बाप दियां बाप ते हुंदियां रहमत रब दी हुंदी ए बाप ते हुंदियां घर विच बरकत हुंदी ए रब दा करम ते रब दी रहमत हुंदी ए शाना की दसां यारो बाप दियां औंदियां चेते जद वफावां बाप दियां करम खुदा करम ए रब दा यारो उस दे घर उत्ते बाप दा साया सलामत जिस दे सर उत्ते करम ए रब दा यारो उस दे घर उत्ते
बाप दा साया सलामत जिस दे सर उत्ते रहंदियां ओ ते नाल दुआवां बाप दियां ओ ते नाल दुआवां बाप दियां अथरू निकलन वेख के रावां बाप दियां आंदियां चेते जद बपावां बाप दियां अथरू निकलन वेख के रावां बाप दियां सैयदना हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला फरमांदे ने मेरे वालदे करामी मकरूज बड़े इस दुनिया तो चले गए ते रोजाना करदे वाले परेशान करदे ने तंग करदे ने एक दिन चलदियां चलदियां मेरे तुहाडे कोल मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक रे सलातो व सलाम दी खिदमत दे अंदर हाजिर होए कहन लगे सुनियो ऐ मसला बन गया ते मैं जिन्ना दा करदा देना उन्होंने क्या मेरा सारा माल लै लो मेरे पाक दा सारा फल लै लो ते बाकी जेड़ा सिलसिला मैनू माफ कर दियो नबी पाक रे सलातो व सलाम फरमांदे ने जाबर परेशान ना हो मैं तेरे बाग दे अंदर आना मां नबी पाक रे सलातो व सलाम फरमांदे ने जाबर सारा फल उतार के खजूरां दे अलग अलग ढेर बना दे अलग अलग ढेर बना दिते गए अल्लाह कदर ते जाबर फरमांदे नबी पाक ने सलातो व सलाम तशरीफ लै करके आए मेरे पैगंबर इन्हां ढेरां दे दरमियान तशरीफ लै आए नबी पाक ने सलातो व सलाम ने लेकर के चक्कर लगाए फिर मेरे पैगंबर एक मुकाम ते आके बैठ गए ने आप फरमांदे ने जाबर बुला ले जिन्हां ने कर्जा लेने कर्जा लेने वाले आ गए नबी पाक फरमांदे ने जाबर बोरियां भर भर के खजूरां दियां दित्ती जाए इन्हां दा कर्जा उतारी जाओ हजरत जाबर फरमांदे ने अज मकरूज जिन्हां जिन्हां दा कर्जा देना सी ओ कर्जा लेके चले गए सारे कर्जदार जिन्हां दा कर्जा जिन्हां देना सी अपना अपना कर्जा लेके चले गए ते मैं करके खजूरां दे ढेर वल वेख्या जिवें दा जिवें है सी ओवें दा ओवें ही रह गया ओहदे अंदर कोई कमी नहीं आई वजह के आ गए वामा अरसलना कैना रहमतन लिल आलमीन अल्लाह हू अकबर अल्लाह ऐ मेरे पैगंबर दे जिस्म दियां बरकतां दो हदीसां जल्दी जल्दी सुनावां ते बात मुकावां मेरे तुहाडे पीर मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातो व सलाम दे सहाबी हजरत अनस रदी अल्लाह तआला को बयान कर दे ने एक दिन सैयदना कदर ते अबू तलहा मेरे पैगंबर दी खिदमत दे अंदर आए ने ते देखे आओ नबी पाक ने सलातो व सलाम भूख दी वजह करके नडाल होए ने रहमत ए कायनात ने सलातो व सलाम दे सहाबी को बर्दाश्त ना होया हजरत अबू तलहा घर गए ने ते अपनी बीवी उम्मे सुलैम नु कहन लगे उम्मे सुलैम कोई चीज घर के अंदर आया ते दस ना उम्मे सुलैम ने लेकर के जौं दियां रोटियां अल्लाह हजरत ने फरमांदे ने एक कपड़े दे अंदर बन दितियां ने इहदा एक पल्लू मेरे हाथ दे अंदर पकड़ा दित्ता ते कपड़े दा दूसरा हिस्सा मेरे सिर ते दे दित्ता है मैं चलदा चलदा नबी पाक ने सलातो व सलाम दी खिदमत दे अंदर आया नबी पाक ने मैनूं आंदे वेखिया ना आप फरमांदे ने अनस तनु अबू तलहा ने भेजिया जी सुनिया खाना लेके आए जी सुनिया नबी पाक सलातो व सलाम फरमांदे ने ओए अनस इंज करना ऐ खाना रख दे अल्लाह हू अकबर अल्लाह नबी पाक ने सलातो व सलाम ऐने करके खदर ते अनस नाल लेके अपने सहाबा नु नाल लेके अबू तलहा दे घर दे अंदर चले गए ने हजरत उन्ने सुलैम ने ओ जड़ियां जमा दियां रोटियां सी उन्हां ते की डाल दित्ते नबी पाक ने सलातो व सलाम फरमांदे ने आओ मेरे सहाबा खाना खा लो अल्लाह दी कसम सहाबी बयान करदे ने एक दो बंदियां दा खाना नबी पाक दे कई सहाबा खा गए ने उदी वजह ए वे नबी पाक दे खाच लगे ने अल्लाह ने खाने जिंदर बरकतां पा छड़ियां ने सोने दे हाथ लगे ने अल्लाह ने खाने जिंदर बरकतां पा छड़ियां नबी पाक दे हाथ लगे खाने अज किसे पीर दे हाथ लग जाना पता लग जांदा है कि हाथ है नबी पाक दे हाथ लगे खाने च
बरकतां। अल्लाह नबी पाक अलैहि सलाम दी जात पाक बा बरकत रहमत कायनात दी जात पाक पर रहमत मेरे पैगंबर दे जिते पैर लगे उते खैर हो गई। आखिरी हदीस पढ़ा बात खत्म करा। हबीब गुरिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक खंद खोद रहे ने। अल्लाह दा नबी पाक ने सलातो सलाम दे सहाबी आए कहंदे ने सोने भुख लगी है ते इंज करके अपने पेड़ तो कपड़ा चुके कहणगे सोने इन्नी को भुख लगी है ऐ पेड़ ते पत्थर बने होए ने पत्थर बनया पेड़ ते भुख मरदी बोलो नहीं मरदी लेकिन सहाबा पेड़ ते पत्थर क्यों बने ने किते आंतड़िया दे अंदर को मसला ना बन जाए। काम भी करदे रहिए नबी पाक दी नौकरी भी करदे रहिए भुख बर्दाश्त है पर मुहम्मद दी नौकरी तो दूर जाया जा सकदा। हाय मैं कुर्बान जावां किड्डे बदनसीब लोग ने इहड़े सहाबा दे बारे बकवास करदे किड्डे बड़े लानती लोग ने जेड़े नबी पाक दे यारां दे बारे अपनी जुबानां दराज लियाओ हैं दी कोई मिसाल। सहाबा ने पेड़ ते पत्थर बन के सोने मुहम्मद दी नौकरी दा हक अदा कीता पेड़ ते पत्थर बन के नबी पाक नाल वफा करके वखाइए। अल्लाह अकबर अल्लाह तो जो करना हबीब गुरिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातो सलाम ने देखिया ना आपने अपने पेट मुबारक तो कपड़ा उठाया आप फरमांदे ने सुनिया तू एक पत्थर बने ते तुहाडे पीर ने दो पत्थर बने हुए ने तू एक पत्थर बने ते तुहाडे नबी ने दो पत्थर बने हुए ने। हज़रत जाबर ने कबीयत वेखी ना दौड़ करके घर दे अंदर चले गए बीवी नु जाके कहण लगे अल्लाह वालिए नबी पाक ने सलातो सलाम नु भुख बड़ी लगी है कोई घर दे अंदर खाण नु चीज है कहण लगी थोड़ा जिहा जौ ने ते एक जनाब छोटा जिहा ले ले। अल्लाह हज़रत जाबर फरमान लगे मैं लैदा ज़िबा करना वा ते तू जौआं नु पी ले। हज़रत जाबर ने गोशत बनाए ते कदरते जाबर दी अखलिया ने अल्लाह ना जौआं दा जनाब आटा बना लिए मेरे पैगंबर दे कोल आ गए ते आके कहण लगे सोणियो तुहाडी ते तुहाडे चंद यारां दी दावत अज मैं जाबर दे वाले। नबी पाक फरमांदे ने ओए मेरे परवानेओ अज तुहाडे सारेयां दी दावत जाबर दे वल जे। अल्लाह अकबर अल्लाह कायनात दे लोगो मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने यारा नाल मुहब्बत करके उम्मत नूं पैगाम दिता है जिहड़ा मेरे नाल प्यार करदे उहनूं चाहीदा है मेरे यारा नाल भी प्यार करे। जिहड़ा नबी पाक नाल प्यार करदे ते नबी पाक दे असहाब नाल प्यार नहीं करदा उह सोहणे दा भी कुझ नहीं जे लगदा। अल्लाह अकबर अल्लाह मेरे पैगंबर फरमांदे ने चलो मेरे सहाबा बुखारी दी रवायत दे मुताबिक इक खदार सहाबा सन उस दिन मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान कर दिता है हज़रत जाबर घर के अंदर चले गया ने ते जाके बीवी नु सारा माजरा सुनाया ना बीवी भी परेशान होगी कहन गया चलो कोई गल नहीं सुने आणगे वेखी जाएगी। मेरे पैगंबर तशरीफ लै करके आए रहमत ते कायनात ते कदर ते जाबर ते घर के अंदर कदम रखे आओ। मैं पहले अर्ज कीती है जिथे पैर होवे उथे खैर होवे जिथे कदम लग गए उथे बरकतां ते रहमतां दा नज़ूल हो गया। वमा अरसलना का इल्ला रहमतन लिलआलमीन बा बरकत जिसम मेरे पैगंबर दा नबी पाक ने सलातो सलाम फरमांदे ने जाबर इज करया जे गांडी चुल्ले तो नहीं लानी ते रोटियां ने तक पकानियां नहीं शुरू करनियां मैं आवा ते फिर जनाब काम शुरू करने। मेरे पैगंबर पहुंचे ने सब तो पहला नबी पाक ने अपना लुआ मुबारक आटे के अंदर डालिए फिर नबी पाक ने अपना लुआ मुबारक गांडी के अंदर डालिए। नबी पाक फरमांदे ने बुला लो रोटियां पकाने वाली नु रोटियां पकाने वाली आ गईयां रोटियां पकनियां शुरू हो गईयां। 10 10 सहाबा आंदे जा रहे ने खाना खांदे जा रहे ने 10 खा गए 20 खा गए 100 खा गए 200 खा गए 1000 दा लश्कर ते दूसरी रवायत दे मुताबिक 1400 सहाबा 4-5 बंदियां दा खाना खा गए। हजरत जाबर फरमांदे ने ना साडियां रोटियां मुकियां ते ना साडियां बोटियां मुकियां। वमा अरसलना का इल्ला रहमतन लिलआलमीन
العالمین ऐसा बाबरकत नबी जिदी अल्लाह की कसम जिथे पैर होए उथे खैर होए। मेरे पैगंबर ही सलातु व सलाम ने उम्मत नु पैगाम दिते रहमत कायनात ने ही सलातु व सलाम ने अपने किरदार दे नाल अपनी सीरत दे नाल लोगां दे नाल मुहब्बत दे नाल पेश आए ने। रहमत कायनात दे मौजजात दे अंदर भी आपकी रहमत आपकी शफकत आपकी मुहब्बत नजर आंदी है। अल्लाह सोने की सच्ची मुहब्बत नसीब फरमाए सच्चा प्यार नसीब फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।